तेल का भाव कम नहीं हो रखा है। तेल, रिफाइंड पेट्रोल, सिलेंडर, यही सब मेन खाने की चीज है। दाल भी तो 100 रुपये किलो कर दिया। अरे दाल तो छोड़ो, कौन 100 रुपया में मामूली हो रहा है। 100 रुपया में 5 टाइम बनेगा। 50 रुपये किलो दाल, 70-80 रुपये किलो तेल। अरे बाप रे, बताओ। ये जो देखो गैस से बनेगा खाना, गैस नहीं रहेगा तो दुनिया क्या खाएगा। गाड़ी का पेट्रोल नहीं रहेगा, दुनिया जाएगा कैसे। तेल से ही खाना बनता है, रिफाइंड से ही पूरा पूरी बनती है। इसलिए ये सब बहुत महंगा पड़ रही है। दाल भी छोड़ो ना, दाल क्या है, दाल तो चलो 100 रुपये किलो है। महंगाई में तुम सोचोगे रोज छान के मिले, कहाँ से खाएगा आदमी। कमाई है नहीं, एक पैसे की। सब तीनों आदमी, चारों आदमी घर में ही है। कमाई होगा तभी वो इंसान को वो रहता है। इसका फूल तो मान लीजिए, फूल का काम करेगी, हल्दी नहीं करना।